मैं चार्ज नहीं दे पा रहा हूं। अब बैटरी धीरे धीरे खत्म हो जाएगी और फिर बस। अगर ऑल्टरनेटर चार्ज नहीं करे तो बैटरी धीरे धीरे डिस्चार्ज हो जाती है और एक टाइम के बाद कार स्टार्ट ही नहीं होती। अल्टरनेटर बेल्ट इंजन से पावर लेकर ऑल्टरनेटर को घुमाती है, तभी बैटरी चार्ज होती है। अगर बेल्ट लूज हो या टूट जाए तो ऑल्टरनेटर प्रॉपर्ली काम नहीं करेगा, बैटरी चार्ज होना बंद हो जाएगा। इसलिए बेल्ट को टाइम पर चेक करें और जरूरत पड़े तो रिप्लेस जरूर करें। ऐसे यूजफुल कार टिप्स के लिए लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब करें।